हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ जूफेक्स वॉट सिरप के बारे में। इसके क्या काम है, इसके क्या डोज है, इसके क्या साइड इफेक्ट हो सकता है। तो बात करें जूफेक्स वॉट सिरप, ये कफ सिरप है। बाकी 150 रुपीज़ इसकी MRP है। बाकी ये क्या है कि कफ सिरप है ये। तो किसी भी तरीके का कफ होता है, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी है, चेस्ट कंजक्शन वगैरह, या फिर छाती में बलगम जकड़ गई है, या धंसे वाली खांसी हो रही है, तो उन सब खांसियों में इसका यूज़ किया जाता है। बाकी बात करें डोज की, तो 10-10 ml दिन में 3 टाइम खाना खाने के बाद बड़ों की डोज रहती है। बाकी बच्चों की डोज रहती है 5-5 ml दिन में 3 टाइम, ये इसके डोज रहती है। बाकी बात करें इसके कुछ एक साइड इफेक्ट, तो ज़्यादातर इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि एक आयुर्वेदिक सिरप है। बाकी जूफेक्स वॉट सिरप के बारे में मैं आपको यहीं तक बताना चाहूँगा। बाकी बात करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए दोस्तों, नमस्कार।